नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मेरे YouTube चैनल में स्वागत है। आइए मैं आज आपको एलिमेंट वेलनेस कफ नील, ये कफ रिलीफ फार्मूला है फॉर ऑल काइंड ऑफ कॉमन कफ। ये सभी प्रकार की खांसी के लिए, चाहे सूखी हो, चाहे गीली हो, या कुत्ता वाली हो, किसी प्रकार की खांसी हो, सब के लिए काम करती है। और सबसे बड़ी बात है, ये शुगर फ्री है, कोई एडिड शुगर नहीं है। विद गुडनेस ऑफ तुलसी, वसाखा और 7 इफेक्टिव हर्ब्स के साथ है। इसको हमें क्यों लेना चाहिए, इसके बारे में इसके बारे में चर्चा करते हैं। जो एलिमेंट्स कफ रिलीफ फार्मूला है, जो तुलसी, वसाखा, जस्टी और कंटकाली जैसी शक्तिशाली जड़ी बूटियाँ इसमें शामिल हैं, जो अपनी सुखदायक कफ निसारक और एलर्जी रोधी गतिविधियों के लिए जानी जाती है। पुदीने के साथ सुखद स्वाद वाला यह तरल कफ को कम करने, उनिंदापन पैदा किए बिना खांसी के दौरों को कम करने के लिए मदद करता है। यह आयुर्वेदिक उत्पाद सुरक्षित है और खांसी के बावजूद आपको काम करने और सक्रिय रखने में मदद करता है। इसलिए हमको एक कफ नील लेनी चाहिए। आइए इसके बारे में और जानकारी लेते हैं, देखते हैं। इसकी जो मार्केटिंग करता है एमआई लाइफस्टाइल मार्केटिंग ग्रुप प्राइवेट लिमिटेड करता है। इसकी वेबसाइट भी है, कस्टमर केयर नंबर भी है, अपना सजेशन इसमें दे सकते हैं नंबर मिला के। ईमेल आईडी भी है, मेल कर सकते हैं। मंडे टू फ्राइडे खुला रहता है 10 बजे से शाम के 6 बजे तक। इसकी जो मैन्युफैक्चरिंग बात करते हैं, मैन्युफैक्चरिंग की, मुल्तानी फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड कंपनी है, जो दुनिया की, जो भारत की नंबर 1 कंपनी है। मुल्तानी फार्मास्यूटिकल कंपनी जाते यही कंपनी बनाती है, बेस्ट ब्रांड बनाती है, मेड इन इंडिया है। एलिमेंट कफ रिलीफ फार्मूला के साथ बनाई हुई है। एलिमेंट्स को बेस्ट वेल्थ हेल्थ केयर का ब्रांड भी मिल चुका है। ये आइस प्रीमियम सर्टिफाइड है, ये टॉप क्वालिटी का प्रीमियम है। और इसके बारे में ज़्यादा बात करते हैं तो इसमें क्या क्या हर्ब्स है। इसमें प्रत्येक 10 ml में दिखा रखी है। तुलसी है, वसाखा है, कुलांजन है, जस्टी मधु है। एपीआई फार्मूले के साथ बनी हुई है। पीपली है, बनासा है, कंटकारी है, साटी है, सतपुड़ा है। प्रिजर्वेटिव सोडियम वेनंजम आईपी 30 मिलीग्राम है। मेथाइल पैराबेन है, प्रोपलिपेराबेन। परमिटेड स्वीटनर्स है एज पर टाइम। डोज की बात करें तो इसमें 2 चम्मच दिन में 2 बार, या डायरेक्ट अपने फिजिशियन से सलाह लेके भी ले सकते हैं। बात करते हैं इसको कहाँ पर रखना चाहिए। यह ठंडे स्थान पर और अंधेरे में रखना चाहिए। और इसका जो बोतल का जो ढक्कन है उसको टाइट रखना चाहिए। यूज करने से पहले, यूज करने के बाद शेक द बोतल को हिलाकर यूज करें। प्रोपाइटी आयुर्वेदिक मेडिसिन है ये। इसकी जो नेट वॉल्यूम है वो 200 ml है, 100 ml। बैच भी दिखा रखा है, एक्सपायरिंग और MFG डेट भी दिखा रखी है। बात करते हैं MRP की, है 214 रुपये की है। इसकी जो पर USP पड़ेगी 1 ml, वो 2 रुपया 14 पैसे की पड़ेगी। बहुत ही ज़बरदस्त प्रोडक्ट है फ्रेंड्स, एक बार आप इसको यूज ज़रूर करें और इसका रिज़ल्ट बहुत बेहतरीन है। आपको मेरी जानकारी कैसी लगी कमेंट्स में ज़रूर बताएं। मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।